घूम के तो आ गए अंदर से। बहुत ज़्यादा थक भी चुके हैं क्योंकि हमारे पास पीने के लिए भी कुछ नहीं है, पानी लिया नहीं अपने, पता नहीं था। बुलेट से सही स्कूटी यहाँ है नहीं है तो बुलेट से चलते हैं। चलो क्लीन कर ली है मैंने वैसे तो सही है। चलो तो हम आ चुके हैं यहाँ पे, चलते हैं। एंट्री तो कर दिए, फ्रेंड ले रहा है अभी, टिकट कर रहा है। यहीं से चलते हैं। आ जाओ, शायद आ रहा है। पहली बार आओ मैं तो वैसे यहाँ पे, लेकिन ये आता रहता है आजकल। शांतु तो यहाँ पे आता रहता है यार, है ना? हाँ ये हम लोग यहाँ पे आते रहते हैं वैसे। ये तो आता रहता, मैं पहली बार आया हूँ, लेकिन देखते हैं अब कैसा है। अरे तो अच्छा लग रहा है, व्यू अच्छा है। बाकी देखो इधर से विजिट करते हैं, बहुत सही व्यू है। इधर आइए तो दिखाता हूँ आपको, चलते हैं ना थोड़ा सा। अच्छी है यार। बर्ड सेंचुरी कलेक्शन। ये तो अच्छा है। यो ब्रो गाइस, बहुत मज़ा आ रहा है। माय गॉड, बहुत ज़बरदस्त फीलिंग है यहाँ पे। सच में हवा का ठंडी हवा लग रही है एकदम। और यही टाइम है आप यहाँ पे विजिट करने का। अगर आप बरसात के टाइम में आते हैं तो भी बढ़िया रहता है। इसको काफ़ी नॉलेज है, मुझे नहीं पता। मैं काफ़ी बार विजिट किया मैंने यहाँ, काफ़ी तक सही है एक्सपीरियंस है मुझे यहाँ का। बहुत सही जगह है। चलो और कुछ देखते हैं आज, और कुछ चेस के अंदर जा सकते हैं। बस गिर ना जाऊँ मैं, बाकी सब बढ़िया। लड़के को स्विमिंग नहीं आती है, अभी स्विमिंग में चलना है। अच्छा यहाँ पे थोड़ी तैर मैं यार, लेकिन बाई चांस अगर गिर जाए तो स्विमिंग के लिए दिक्कत हो जाएगी। व्यू देखो यार। मास्क अलाउड नहीं है, लेकिन भाई हटाना पड़ रहा है ब्लॉग के लिए। काफ़ी बोलते हैं। चलो तुम्हें व्यू दिखाता हूँ। हमारा प्लान था काफ़ी टाइम से व्लॉग बनाने का, लेकिन आज फाइनली हमने डिसाइड कर लिया। पहली वीडियो थोड़ा सपोर्ट चाहिए।
अमेजिंग यार। हाँ बहुत सारी चीज़ें हैं यहाँ पे। ओ भाई मछली भी है हाँ मछली है इसके अंदर। जंप करते हैं, डॉल्फिन जैसा करती है। गाइस सामने एक वहाँ पे टावर भी है, थोड़ा आगे जाके उसके बाद उसमें भी आपको दिखाएंगे। यहाँ का फेवरेट टावर होता है, बहुत अच्छा व्यू मिलता है वहाँ से। तो एक बार हम आपको उसके बारे में बताएंगे, बहुत सही जगह है वो भी। और ये भाई पूरे एंजॉय कर रहे हैं। बहुत ठंडी हवा चल रही है गाइस, बहुत ठंडी हवा चल रही है, बहुत अच्छा व्यू मिल रहा है। यही टाइम है यहाँ पे घूमने का, हल्के से सर्दी होती है और बारिश के मौसम में तो और भी ज़्यादा अच्छा लगता है यहाँ पे। पूछने वाले हैं उससे कि यहाँ पे बाइक अलाउड है या नहीं, पर आपको बता दें कैसा होता है जो भी। फिर अपना भाई ये पूछेगा बाइक ला सकते हैं या नहीं, तो धूप काफ़ी ज़्यादा यार बाइक को तो मना कर रहे हैं, पैदल जाने में तो काफ़ी टाइम लग जाएगा। बहुत बड़ी जगह है, बाइक अलाउड नहीं है लेकिन बहुत सही जगह है। कोई बात नहीं, बाइक अलाउड नहीं है, क्या कर सकते हैं। इस अंदर से दिखाते हैं, बाइक तो अलाउड है नहीं यहाँ पे, तो हम चलते हैं अंदर की साइड। खाना कभी करो। एजाज काफी बार आया लेकिन इसको बंद नहीं मिला। मैं कब आया? एक बार भी नहीं आया भाई। अकेले आया था घूमने। मैं एक बार भी नहीं आया। अच्छा वैसे आया हूँ मैं, लेकिन काफी टाइम बंद मिला है। जब भी आया बंद ही मिला। आज इसके साथ आया तो भाई खुला मिला है। अब घूमेंगे पूरे में। तो मैंने आज मुझसे पूछा था ब्लॉग बनाया, मैंने कहा चलो ठीक है स्टार्टिंग है आज, पहले दिन से स्टार्ट कर रहे हैं गाइस। देखेंगे और कहीं सपोर्ट मिला तो बिल्कुल बहुत बढ़िया व्यू बनाएंगे जैसा आप बोलेंगे। अलाउड है। आओ घूमो फिरो। अबे ये क्या करें? आओ वैसे तो ठीक है। देखो अरे नहीं मत देखो। घूमते हैं यार, काफी लंबा भाई, हम थक जाएंगे यार अंदर जा जाके। 4 किलोमीटर है गाइस। 4 किलोमीटर? 4 किलोमीटर है। जाओगे अंदर? 4 किलोमीटर है गाइस, हवा निकल जाएगी, पूरा दिन लग जाता है घूमने के लिए। हमारे पास इतना टाइम नहीं है अभी, थोड़े दिन संडे यार, वैसे टाइम ही है आज तो, कोई बात नहीं। काम वाम तो फ्री करके ही आ रहे हैं। हैंडशेक काफ़ी बार होगा मेरा यार। ओके नो प्रॉब्लम। गाइस आगे आपको दिखाएंगे कुछ बर्ड्स होती हैं यहाँ पे, इसके नाम से वैसे देखा जाए तो सिर्फ बर्ड सेंचुरी है, ज़्यादा बर्ड दिखते नहीं है यहाँ पे। गाइस इसका हाथ दुख चुका है तो अभी थोड़ा सा मुझे पकड़ना पड़ रहा है। शेक मत कर यार। ये देखो यार, ये देखो भाई व्यू देखो, व्यू अंदर कहाँ से नहीं दिखेगा भाई, अंदर से दिखेगा भाई। अंदर चलते हैं और यहाँ से दिखाते हैं भाई। पूछ के आना पड़ेगा। कोई दिक्कत नहीं है, कोई दिक्कत नहीं। चलते चल रहे हैं यार। अभी काफ़ी दूर तो आ गए हैं, देखते हैं अपने वो पीछे दिख नहीं रहा कुछ। और ये कुछ ही थोड़ी दूर पे आने के बाद, लगभग 2 किलोमीटर आने के बाद ये यहाँ पे ये भी बहुत सही जगह है, रेलवे स्टेशन टाइप का, जहाँ से पूरा व्यू देख सकते हैं। तो ये हमारे एजाज भाई यहाँ पे विजिट कर चुके हैं। हाँ बस ये, हाँ ये बहुत सही लगती है। बीच हो जाता है यहाँ पे, थोड़ा पानी क्लीन होता है।
वैसे पानी तो क्लीन है गंगा है, लेकिन हाँ, सबसे बढ़िया चीज़ है अगर आप लोग बिना व्हीकल के आते हैं या फिर आपका व्हीकल बाहर खड़ा कर दिया जाता है तो सामने ये इसके अंदर ये बैटरी वाली जो रिक्शा है ये घूमती रहती है, इसमें इसमें भी बैठ सकते हैं। 10 रुपये लेते हैं सिर्फ ये लोग। बेर, ये बेरी का पेड़ है, तो यहाँ पे पूरा इंट्रोड्यूस किया गया इसको कि वही ये बेरी का पेड़ है, इस पे बेर आते हैं, खा सकते हैं आप। यहाँ पे पर्टिकुलर एक एरिया है हर बर्ड्स के लिए कि भाई ये बर्ड्स हैं यहाँ पे, लेकिन ऐसा कुछ बर्ड्स देखने को नहीं मिली मुझे आज तक। करने वाला है एजाज स्टंट करने वाला है, बस गिर मत जाइए पानी में, थोड़ा संभल के, आराम से। वाह यार भाई क्या बात है एजाज, बढ़िया एकदम। आराम से कूदिए, आराम से। बढ़िया है, मजा है भाई। फाइनली 3 किलोमीटर चलने के बाद हम टावर के पास पहुंचने वाले हैं। बहुत लंबा रास्ता है, थोड़े बालक भी हो गए लगभग 4 किलोमीटर चलने के बाद 4 किलोमीटर कितना होता है भाई? 4 किलोमीटर 4000 मीटर्स। ये टावर जाने के लिए ये टावर का रास्ता है, पूरे सामने फुल क्रॉस करना पड़ेंगे, पूरा ब्रिज बना हुआ है लकड़ी का। संभल के चलना, कुछ नहीं होगा, पानी है पूरा डूब जाएगा, तो इतना पानी है। फाइनली हमने ब्रिज क्रॉस कर लिया, ब्रिज क्रॉस हो गया। और बस ये पूरा ब्रिज है, नीचे पूरा पानी का पानी है। यहाँ पे कुछ लोग ये भी है होते हैं यहाँ पे। ये सेकंड, ये वाला जो रास्ता है ये वाला, ये सेकंड टावर पे जाता है, लेकिन हम फिलहाल हम सेकंड वाले टावर पे नहीं, पहले टावर पे जाएंगे क्योंकि वो ज़्यादा दूर है। सेम व्यू मिलता है दोनों जगह से। ये तो यहाँ पे कुछ ये लोग भी व्लॉग बनाने आए होंगे, हमें नहीं पता। ये ग्रुप आया व्लॉग बनाने के लिए ये पूरा व्लॉग बनाने के लिए आए हुए हैं, पूरा रेस्ट ले रहे हैं इस टाइम पे। मुझे नाश्ता पानी कर लिया। वाह यार कितनी क्यूट लग रही है भाई, ये ऐसा लगता है जैसे ईक हो लेकिन ईक वीक नहीं है। गाँव में क्या बोलते हैं इसको? सरकड़ा। सरकड़ा होता है जिसका लोग कुछ भी मान लेते हैं, गन्ने जो होते हैं काफ़ी सारे, उसको जो मान लेते हैं वही है। थोड़ा डर लगता है इस जगह पे आने के बाद। थक चुका है बंदा, 4 किलोमीटर चल चुका है।
यो यो ये सामने टावर है, इधर दिख रहा होगा। और हम फाइनली अपने डेस्टिनेशन पे पहुंच गए हैं, जिसके लिए हम यहाँ पे इतना चले हैं। अगर रात में आए तो लगेगा भाई डिस्कवरी शूट कर रहे हैं हम लोग। यहाँ 5 बजे के बाद वैसे अलाउड नहीं है इस जगह पे, 5 बजे एग्जिट करना ही है आपका यहाँ किसी भी कंडीशन में, क्योंकि पुलिस जो है वो भी देखती है सिक्योरिटी एंड सेफ्टी। अभी सेफ्टी है इसकी, पहले नहीं थी, पहले पूरा लकड़ी पे बना हुआ था ये। और ये क्लाइंब करने जा रहा है मेरा भाई एजाज, ये पूरा क्लाइंब करने के मूड में, और ये पहुंच चुका है ऊपर। देखने में छोटा लग रहा है लेकिन काफ़ी बड़ा है ये टावर, लगभग 30 मीटर्स के ऊपर होगा। हमने पहले विजिट किया था, ये हिलता था पूरा। बहुत ठंडी हवा लग रही है यहाँ पे, कैसा लग रहा है एजाज? चलते हैं शायद। चलना घूम के तो आ गए अंदर से, बहुत ज़्यादा थक भी चुके हैं क्योंकि हमारे पास पीने के लिए भी कुछ नहीं, पानी लिया नहीं हमने, पता नहीं था भाई। वैसे अच्छा लगा, इतना बुरा नहीं था अंदर। और अब वापस जाना देखते हैं। आगे हैं ऐसे, काफ़ी देर लगी, हमने रिक्शा कर लिया था बीच में रिक्शा कर लिया था हमने, पूरे बाल खराब हो रहे हैं मेरे। पूरे बाल खराब हो गए, पूरे तो हेलमेट लगाया भी नहीं है, बाइक तो खड़ी भी है और शुक्र है भाई हेलमेट भी बच गया है हमारा। तो भाई बाइक और सबको सेफ है। चलो ये चार भाई हमारे बाइक निकाल रहे हैं, काफ़ी थक चुके हैं गाइस यार, बहुत ज़्यादा। पूरी तैयारी में मास्क लगा के फिर हेलमेट लगाएंगे।